राम राम ने सारे बाण भैया लाग्या लाग्या ए गणपत का टेलीफोन आवाज आई सत्संग की। लाग्या लाग्या ए गणपत का टेलीफोन आवाज आई सत्संग की। ससुर मेरा तो सत्संग में जासे सासुन ले जा साथ। ससुर मेरा सत्संग में जासे सासुन ले जा साथ। तो गाँव ए बजाव सारी रात आवाज आई सत्संग की। तो गाँव ए बजाव सारी रात आवाज आई सत्संग की। लाग्या ए गणपत का टेलीफोन आवाज आई सत्संग की। लाग्या ए गणपत का टेलीफोन आवाज आई सत्संग की। जेठ मेरा तो सत्संग जाए जठान ले जा साथ। जेठ मेरा सत्संग में जाए जठान ले जा साथ। ए बजाव सारी रात आवाज आई सत्संग की। मैं तो गाँव ए बजाव सारी रात आवाज आई सत्संग की। लाग्या ए गणपत का टेलीफोन आवाज आई सत्संग की। लाग्या ए गणपत का टेलीफोन आवाज आई सत्संग की। देवर मेरा तो सत्संग ले जा साथ। देवर मेरा सत्संग में जा सत्राणी ले जा साथ। तो गाँव ए बजाव सारी रात आवाज आई सत्संग की। तो गाँव ए बजाव सारी रात आवाज आई सत्संग की। लाग्या ए गणपत का टेलीफोन आवाज आई सत्संग की। लाग्या ए गणपत का टेलीफोन आवाज आई सत्संग की। ननद मेरी तो सत्संग जाए नंदयन ले जा साथ। ननद मेरी तो सत्संग जाए नंदयन ले जा साथ। तो गाँव ए बजाव सारी रात आवाज आई सत्संग की। मैं तो गाँव ए बजाव सारी रात आवाज आई सत्संग की। लाग्या ए गणपत का टेलीफोन आवाज आई सत्संग की। लाग्या ए गणपत का टेलीफोन आवाज आई सत्संग की। पति मेरा तो सत्संग जाए मन ले जा साथ। पति मेरा तो सत्संग जाए मन ले जा साथ। हम तो गाँव ए बजाव सारी रात आवाज आई सत्संग की। हम तो गाँव ए बजाव सारी रात आवाज आई सत्संग की। लाग्या ए गणपत का टेलीफोन आवाज आई सत्संग की। लाग्या ए गणपत का टेलीफोन आवाज आई सत्संग की। संगत मेरी तो सत्संग में जा सखियन ले जा साथ। संगत मेरी तो सत्संग में जा सखियन ले जा साथ। हम तो गाँव ए बजाव सारी रात आवाज आई सत्संग की। मैं तो गाँव ए बजाव सारी रात आवाज आई सत्संग की। लाग्या